यार आज मेरा काफ़ी मन था बाइक चलाने का, लेकिन मुझे याद आया कि बाइक की चेन तो लूज़ है, तो ये यहाँ से साउंड कर रहा है, तो मुझे जाना पड़ा बाइक चेन टाइट करवाने के लिए मैकेनिक के पास। तो चलो फटाफट से बाइक को ऑन कर लेते हैं और अब चलते हैं आगे। तो पहुँच गए हम जल्दी से भैया के पास और भैया हमारी चेन टाइट कर रहे हैं और अब हमारी चेन टाइट हो गई है, तो चलते हैं घर की तरफ। हमने बाइक की चेन अब टाइट करवा ली है काफ़ी ज़्यादा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और कमेंट करना गाइज़।